हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑफ मोबाइल डॉक्टर मिजानुर। फ्रेंड्स, आज मेरे पास Redmi 6A मोबाइल है और ये वाटर डैमेज मोबाइल है। एक दुकानदार ने मेरे पास भेजा है। तो दुकानदार का कहना है कि कस्टमर बोल रहा है कि ये वाटर डैमेज मोबाइल है और उन्होंने कुछ काम भी किया है इसमें, आप देख पा रहे हैं। तो अभी पूरी तरह से डेड कंडीशन है ये मोबाइल। तो मेरे पास आते ही मैंने कुछ टेस्ट किया है और CPU को भी रिवॉल्व किया है, क्योंकि मैंने चेक किया कि PMIC ओके है, सब वोल्टेज बन रहा है। तो CPU भी मैंने एक बार रिवॉल्व किया तो उसके बाद भी सॉल्व नहीं हुआ। तो मैं सोचा कि इसका CPU चेंज करूँगा तो वीडियो बनाऊँगा, इसलिए आज वीडियो बना रहा हूँ। Mobile Dr. Mijanur, Software and Hardware Solutions. तो सबसे पहले हम बैटरी को निकाल देंगे। और ये बैटरी ख़राब है, मैंने टेस्ट किया है, ये चार्ज भी नहीं ले रहा है और इसमें चार्ज भी नहीं है। तो बाद में देख लेंगे बैटरी। तो अब हम सबसे पहले इसका GR वैल्यू टेस्ट करेंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे कि क्यों मैंने CPU को चेंज करने जा रहा हूँ। तो मैंने मीटर को डायोड मोड में रखा है और देखिए मीटर शॉर्ट करते ही 0 हो गया। इसका मतलब सही है मीटर। और इधर देखिए हमारा वैल्यू फॉरवर्ड में सही है और ये रिवर्स में भी वैल्यू सही आ रहा है। और VPS पावर को भी एक बार चेक कर लेते हैं। इधर हमारा VPS पावर मिलेगा। ये जो कैपेसिटर है इसमें VPS पावर आता है, इसमें भी शॉर्टिंग नहीं है। रिवर्स में देखिए इसमें भी वैल्यू सही से आ रहा है, तो इसमें शॉर्टिंग नहीं है। तो एक बार पावर सप्लाई लगा के चेक करते हैं। इसका पावर बटन प्रेस करने के बाद इसका रीडिंग क्या आता है वो चेक कर लेते हैं एक बार। देखिए मैंने पावर केबल लगा दिया। अब हम पावर स्विच प्रेस करेंगे और आप भी एम्पेयर मीटर में देखिए 30, 40 मैक्सिमम 40 तक जा रहा है। 40 मिली एम्पेयर मैक्सिमम, और मिनिमम तो आप देख पा रहे हैं 40 तक जा रहा है। इसका मतलब CPU में पावर, या तो CPU में पावर नहीं मिल रहा है, नहीं तो CPU डैमेज भी हो सकता है। यानी CPU ऑन होगा तो आपको 100 से ज़्यादा आना चाहिए। तो इसमें जो फॉल्ट है वो मेरे हिसाब से CPU का ही है। मैंने PMIC को छेड़ा भी नहीं है, क्योंकि ये फॉल्ट CPU का ही है। तो हम एक बार आपको पोर्ट भी चेक करके दिखाते हैं, पोर्ट नहीं बन रहा है। देखिए मैंने USB को भी लगा दिया, लेकिन पोर्ट नहीं बन रहा है। तो अब हम एक बार मीटर में चेक करते हैं कि इसका जो चार्जर वोल्टेज वो आ रहा है कि नहीं बैटरी में। तो देखिए हमारा पॉजिटिव लाइन है, 4.1 वोल्ट आ रहा है, यानी हमारा चार्जर IC सही से काम कर रहा है। और ये ID लाइन है, इसमें भी नॉर्मल वोल्टेज है, और ये भी थर्मिस्टर की लाइन भी सही है। अब हम और भी कुछ चेक करेंगे। इधर ये हमारा VBAT की लाइन है, ये भी ओके है, इतना तक आ रहा है। और VPS पावर में देखिए इसमें भी पावर बन रहा है। तो अब हम पावर
पावर की को भी एक बार चेक करके दिखाते हैं, पावर की का वोल्टेज क्या है। अब हम PMIC को वोल्टेज चेक करेंगे, यहाँ से हमें कंफर्मेशन मिलेगा कि हमारा प्रॉब्लम किधर है। तो अब हम कुछ टेस्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए चार्जिंग लाइट भी जल रहा है, यानी ऑटोमेटिक चार्जिंग लाइट जल रहा है। मैंने चार्जर लगाया है। तो यहाँ पर हम पावर IC को चेक करेंगे कि पावर IC सही से आउटपुट दे रहा है कि नहीं। देखिए 1.8 वोल्ट इधर आ रहा है, इधर 2.0 आ रहा है, इसमें कुछ नहीं है। 0.8 आप देखिए इसमें वोल्टेज प्रॉपर बन रहा है। और ये सब वोल्टेज चेक करने के लिए, कंफर्म करने के लिए आपको स्कीमेटिक रीड करना होगा। अगर आप रीड कर पाएंगे तो सही है, नहीं तो आपको स्कीमेटिक रीड करना सीखना होगा। देखिए हमारा वोल्टेज प्रॉपर बन रहा है। देखिए सारे के सारे आउटपुट में वोल्टेज बन रहा है, इसका मतलब हमारा CPU का ही दिक्कत है। तो अब हम CPU को भी एक बार चेंज करेंगे। मेरे पास Redmi 6 ये मोबाइल नहीं है, Redmi 6 है, इसलिए हम 6 मोबाइल का CPU इसमें लगाएंगे और वो भी इसमें काम करेगा। अगर हम eMMC चेंज करेंगे तब वो प्रॉपर काम करेगा।
देखिए मैंने CPU को भी चेंज कर दिया, Redmi 6 मोबाइल में से लिया है। तो अब हम चेक करेंगे कि ये फ़ोन अभी बूट कर रहा है कि नहीं। अगर बूट लोगों पे आए तो हम eMMC चेंज करेंगे तो प्रॉपर चलेगा। तो एक बार पावर सप्लाई लगा देते हैं। तो ये देखिए हमारा ये पावर की का TP पॉइंट है। यहाँ पर मैंने शॉर्ट किया तो देखिए अभी मोबाइल रीडिंग के हिसाब से मोबाइल बूट कर रहा है, लेकिन कभी ज़्यादा कभी कम रीडिंग आ रहा है। इसका मतलब ये शायद रिबूट हो रहा है। तो हम मोबाइल को एक बार बॉडी में फिटिंग करके डिस्प्ले लगा के चेक करते हैं क्या हो रहा है उसमें। देखिए मैंने बोर्ड को बॉडी में फिटिंग कर दिया। अब पावर की प्रेस करके देखते हैं। मोबाइल वाइब्रेट कर रहा है लेकिन डिस्प्ले में कुछ भी नहीं आ रहा है। उसका मतलब मेरे हिसाब से डिस्प्ले ख़राब भी हो सकता है, क्योंकि ये टूटा हुआ है। वाइब्रेट कर रहा है तो आपको मैं दिखाता हूँ कि एक्चुअल में ये बूट कर रहा है, लेकिन लाइट नहीं है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा है। आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये हमारा ग्राफिक सेक्शन की वोल्टेज लाइन है। -5 वोल्ट और +5 वोल्ट ये दोनों वोल्टेज बन रहा है। और ये LCD की एनोड लाइन है। ये LCD ख़राब है इसलिए नहीं वोल्टेज नहीं बन रहा है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसका eMMC चेंज करके स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। फ़िलहाल ये वीडियो बहुत ही लंबा हो गया है, इसलिए यहीं पर रुक देंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप Redmi 6A का eMMC चेंज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, और आपने अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।